आंखों में कोई मिला के साफ सैफी तुझे इसके बाद जवाब नहीं आ रहा यार मेरे सैफी चाहो तो अपना डब्बा एक्सचेंज कर लो सैफी सोचो सैफी यहाँ तक आए हो तुम आखिरी मिनट में क्या मझदार में नाव अकेली छोड़ के जा रहे हो घर तक छोड़ के Ha ha.